नमस्कार दोस्तों, रश्मि की किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए काढ़ा बनाना सिखाती हूँ जो इम्यूनिटी पावर के लिए बढ़ाता है और कोरोना वायरस के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। जैसे मैं आज इस केतली में बनाना सिखा रही हूँ। इसमें मैं 2 गिलास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये 2 व्यक्तियों के लिए है। हम इसमें क्या क्या डालेंगे वो आप देखिए। एक गुड़ का टुकड़ा डालेंगे, काली मिर्च और लौंगे हैं, इनको मैंने पहले ही खलबट्टे से पीस लिया था। ये मैंने अदरक के लिए पहले ही ग्रेट कर लिया था। ये सेंधा नमक है जिसे मैं थोड़ा सा हाफ चम्मच डाल रही हूँ। ये दालचीनी का छोटा सा एक टुकड़ा है, इतना बड़ा, और इसको मैं थोड़ा तोड़ के डाल रही हूँ। ये एक चुटकी हल्दी है, और ये थोड़ी सी अजवाइन है। ये तुलसी के पत्ते सूखे हुए हैं तो मैं वही डाल रही हूँ। ये गिलोय है लेकिन मेरे पास सूखी हुई है, हरी नहीं है, तो मैं यही डाल रही हूँ। ये 4 इलायची है सफेद वाली, इनको मैं डाल रही हूँ। एक ये हाफ नींबू है, इसके लिए मैं डाल रही हूँ ऐसी तरीके से। अब इसको हम ऑन करते हैं। ये इस तरीके से ऑन हो रहा है और मैं इसमें बना रही हूँ केतली में। आप चाहो तो पतीले में भी बना सकते हो, लेकिन मैं इसमें बना रही हूँ। इसमें कम से कम 5 मिनट लगेंगे बनने में और 5 मिनट में बन जाएगा। उसके बाद ये ऑटो कट है तो अपने आप कट। ये कम से कम इसमें 5 मिनट लगेंगे बनने में। उसके बाद हम इसे बंद कर देंगे। ये देखो उबाल आ गया है और उबलने के बाद अब हम इसको थोड़ी देर में बंद करेंगे। ये आप देखिए बंद हो गया है और अब हम इसके लिए थोड़ी देर बाद ठंडा होने तक इसे, उसके बाद फिर से स्टार्ट करेंगे ताकि इसका बहुत अच्छे से, इसका जो अरक है वो अच्छे से आए। ये मैंने इसको फिर से स्टार्ट किया है। ये देखो बन गया है। अब मैं इसे छान के दिखा रही हूँ। बच्चों को दे तो आधा कप ही दे और बड़ों के लिए 1 कप। ये काढ़ा बनके अब तैयार है। ये 2 व्यक्तियों के लिए बना है। शाम को पियेंगे तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि शाम के लिए बहुत फायदेमंद रहता है जब हम सो जाते हैं पी के। मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।